दोस्तों नमस्कार। मैं हूं चंद्रभान यादव और एक ज़बरदस्त रिज़ल्ट लेकर आया हूं बेनिफिट प्लस का। और अभी हूं मैं महासमुंद ज़िला में। तो मैं क्या बताऊं दोस्तों, हम उन्हीं की ज़ुबानी सुनते हैं। बेटा क्या नाम है आपका? मेरा नाम खिमचंद साहू है। अच्छा, कहाँ से हो आप? इच्छा जिला महासमुंद से। अच्छा अच्छा अच्छा। आपको क्या समस्या था? मेरे को चक्कर, सर्दी, खांसी, बुखार आ रहे थे। अच्छा अच्छा, कितने दिन से था? एक वर्ष से। तो अभी क्या ले रहे हो? बेनिफिट प्लस। अच्छा, ये बेनिफिट प्लस ले रहे हो। तो अभी कैसा महसूस हो रहा है बताइए? अब ठीक लग रहा है। हाँ, कितने दिन हो गया आपको दवाई लेते? एक माह हो गया। अच्छा, तो देखा दोस्तों, ये बेनिफिट का कमाल, ये केवल सर्दी जुकाम में ही काम नहीं आता बल्कि 650 प्रकार की बीमारी को ठीक करने का इसमें पावर है बेनिफिट प्लस का। इसमें जैसे शुगर है, माइग्रेन है, लकवा है, भिन्न भिन्न प्रकार के जो हमारे एलोपैथिक दवाई से ठीक नहीं होता, ऐसे बीमारियों को भी हमारे बेनिफिट प्लस के द्वारा बहुत जल्दी आराम मिलता है दोस्तों। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए और